खांसी आए तो ये मत करो, ये करो। जब हमारे सांस की नली में कुछ गड़बड़ होती है तब खांसी आती है। तो खांसी की दवा कैसे काम करती है? दो तरह की होती है, सप्रेसेंट और एक्सपेक्टोरेंट। सप्रेसेंट जैसे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन आपके दिमाग को खांसी का सिग्नल भेजने से रोकते हैं। एक्सपेक्टोरेंट जैसे ग्वाइफेनेसिन बलगम को पतला करते हैं, जिससे वो आसानी से निकल जाता है। सप्रेसेंट 15-30 मिनट में काम करते हैं, जबकि एक्सपेक्टोरेंट को कुछ घंटे लगते हैं। याद रखें, हमेशा सही दवा चुनें और अगर खांसी ठीक ना हो तो डॉक्टर को दिखाएं। लाइक, शेयर और फॉलो करें और भी हेल्थ टिप्स के लिए।